बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की जय। मोर मुकुट बंसी वाले की जय। कल के पावन प्रसंग में आपने और हमने ऐसा सुना कि रघुनाथ जी महाराज परशुराम जी महाराज से ऐसा कहते हैं कि प्रभु आपकी और हमारी बराबरी कैसे, बताएं कहाँ तो चरण और कहाँ मस्तक। मेरा छोटा सा नाम राम है और आपका परशु के सहित राम, तो मैं आपकी बराबरी कैसे कर सकता हूं। मेरे में एक गुण है, वो धनुष का गुण है, और प्रभु आप में 9 गुण हैं। जब श्री रघुनाथ जी महाराज ने बार बार परशुराम जी को मुनि और विप्र पर कहा, मुनि और विप्रवर कहा, तब परशुराम जी कुपित होकर के बोले कि तू भी अपने भाई के समान ही टेढ़ा है। बार बार मुनि विप्रवर कहा राम सन राम, बोले भृगुपति सरुस हसी तहु बंधु समबान। निपटै रिज करि जान ही मोही, मैं जस विप्र सुनावऊं तोहि। चाप श्रुवासर आहुति जानू, कोप मोर अति घोर कृशानु। समिधि सैन चतुरंग सुहाई, महामहीप भये पशुआई। मैं एहि पर सुकाटि बलि दीने, समर यज्ञ जप कोटिन कीने। कि तू मुझे नीरा ब्राह्मण ही समझता है? मैं जैसा विप्र हूं मैं तुझे सुनाता हूं। धनुष को श्रुवा, बाण को आहुति और मेरे क्रोध को अत्यंत भयंकर ज्वाला जान। चतुरंगिनी सेनाएं समिदाएं हैं, बड़े बड़े राजा उसमें आकर के बलि के पशु हो गए, जिनको मैंने स्पर्श से काटकर बलि दे दिया। ऐसे करोड़ों जप युक्त रण यज्ञ मैंने किए हैं, अर्थात जैसे मंत्रोच्चारण पूर्व स्वाहा शब्द के साथ आहुति दी जाती है, उसी प्रकार मैंने पुकार पुकार कर राजाओं की बलि दी है। मोर प्रभाव विदित नहीं तोरे, बोल निदरि विप्र के भोरे। भंजऊ चाप दाप बड़ बाड़ा, अहमिति मनहु जीति जग उठाड़ा। राम कहाँ मुनि कहूँ विचारी, रिस अति बड़ी लघु चूक हमारी। छुअत ही टूट पिनाक पुराना, मैं कही हेतु करो अभिमाना। परशुराम बोले मेरा प्रभाव तुझे मालूम नहीं है, इसी से तू ब्राह्मण के धोखे मेरा निरादर करके बोल रहा है। धनुष तोड़ दिया इसलिए तेरा घमंड बहुत बढ़ गया है। ऐसा अहंकार है तूने मानो संसार को जीत लिया हो। तो रघुनाथ जी महाराज बोले, हे मुनि आप विचार करके बोलिए। आप क्रोध बहुत अधिक कर रहे हैं और मेरी भूल तो बहुत छोटी सी है। यह धनुष पुराना था, छूते ही टूट गया, मैं किस कारण से अभिमान करूं। और हे रघुनाथ, यदि हम सचमुच ब्राह्मण कहकर निरादर करते हैं तो यह सत्य सुनिए, फिर संसार में ऐसा कौन योद्धा है जिससे हम उसके डर के मारे मस्तक नवाएं। जो हम निद रही विप्र बदी, सत्य सुनहु भृगुनाथ। तो अस को जग सुभट जेहि, भय बस ना वही मात। देवदनुज भूपति बट नाना, समबल अधिक हो बलवाना। जोरन हम ही पचारे को, लरहि सुखेन कालुकिन हो। क्षत्रिय तनु धरि समर सकाना, कुल कलंकुत ही पावर आना। कहु सुभाव न कुल ही प्रशंसी, काल हो डर ही नरन रघुवंशी। देवता, दैत्य, राजा या बहुत से योद्धा, वे चाहे बल में हमारे बराबर हो, चाहे हमसे अधिक बलवान हो, यदि रण में हमें कोई भी ललकारे तो हम उसको सुखपूर्वक लड़ेंगे, चाहे वह काल ही क्यों न हो। हे भृगुश्रेष्ठ, क्षत्रिय का शरीर धर करके जो युद्ध में डर गया, उस नीच ने अपने कुल पर कलंक लगा दिया।
मैं स्वभाव से ही कहता हूं, कुल की प्रशंसा करके नहीं कहता, कि रघुवंशी रण में काल से भी नहीं डरते हैं। विप्र वंश के असि प्रभुताई, अभय होय जो तुम ही डेराई। सुनि मृदु गूढ़ वचन रघुपति के, उगरे पटल पर सुधर मति के। अब ब्राह्मण वंश की ऐसी ही प्रभुता, इसी प्रकार की महिमा है कि जो आपसे डरता है वह सबसे निर्भय हो जाता है। तो श्री रघुनाथ जी महाराज के ऐसे कोमल और रहस्यपूर्ण वचन सुनकर के परशुराम जी की बुद्धि के पर्दे खुल गए। उन्होंने कहा, राम रमापति कर धनु लेहु, खैचहु मिटे मोर संदेहु। देत चापु आपु ही चली गयहु, परशुराम मन विस्मय भयहु। जय सिया राम जय जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। परशुराम जी ने कहा, हे राम, हे लक्ष्मी के पति, आप धनुष को हाथ में लेवें, अथवा लक्ष्मीपति विष्णु का धनुष आप मुझसे लीजिए और इसे खींचिए। देखो, परशुराम जी के पास में दो धनुष थे, एक तो विष्णु भगवान का और एक शंकर भगवान का, जो वो जनक जी के पास रख के चले गए थे। तो उनके पास जो विष्णु भगवान का धनुष था, वे रघुनाथ जी महाराज से कहते हैं कि हे राम, हे लक्ष्मीपति, आप अपने धनुष को हाथ में लीजिए और इसे खींचिए, जिससे मेरा संदेह मिट जाए। अब परशुराम जी तो धनुष देने ही लगे थे, लेकिन वह धनुष अपने आप ही श्री रघुनाथ जी महाराज के हाथ में चला गया। तब परशुराम जी के मन में बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने श्री रघुनाथ जी महाराज के प्रभाव को जाना। जाना राम प्रभाव तब, पुलक प्रफुल्लित गात। जोरी पानी बोले बचन, हृदयन प्रेम अमात। सियावर रामचंद्र पद जय शरणम। जय सिया राम जय जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। तब उन्होंने श्री रघुनाथ जी महाराज के प्रभाव को जान लिया, जिससे परशुराम जी महाराज का क्रोध से भरा हुआ शरीर एकदम शांत हो गया, शरीर पुलकित हो गया, मन प्रफुल्लित हो गया। हाथ जोड़ करके वचन बोले, प्रेम उनके हृदय में समा नहीं रहा है। बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की जय, मोर मुकुट बंसी वाले की जय।